बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुशामदीद। तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ रिव्यूज़ अपनी पिछली वॉशिंग मशीन का, यानी कि जो मेरे पास HMW 901789 थी, और अब मेरे पास लेटेस्ट जो वॉशिंग मशीन है वो है HMW 1201678। तो मैं आपको इन दोनों वॉशिंग मशीन का रिव्यूज़ दूंगी। अच्छा, इससे पहले जो वॉशिंग मशीन थी HMW 901789, ये जो वॉशिंग मशीन थी ये बिल्कुल न्यूली थी। वन टच वॉशिंग मशीन आई थी हायर वालों की कंपनी की, और बहुत अच्छा इसने साथ दिया। इसमें मैंने तकरीबन आपको सारी चीज़ें मैंने इस वॉशिंग मशीन से रिलेटेड मैंने आपको डिफ़ाइन किए थे, और बहुत अच्छा ट्यूटोरियल मैंने आपको दिया था इस वॉशिंग मशीन का। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आया होगा। अच्छा, इन दोनों का अब मैं आपको डिफरेंस बताने लगी हूँ। दोनों में डिफरेंस ये है, सबसे पहले उस वॉशिंग मशीन के अंदर जस्ट आपके पास 4 to 5 ही बटन्स थे, यानी कि आपके पास जो है वाटर लेवल सेट करने का बटन था, आपके पास जो है वॉश टाइम सेलेक्ट करने का बटन था, स्पिन का, रिंस का एंड डिले फंक्शन का, और उन सब का आपके पास एक ही जो है बटन दे दिया गया था जिसमें आप ये चारों फंक्शन जो है सेलेक्ट कर रहे थे। इसके अलावा फिर आपके पास एक बटन था प्रोग्रामिंग का, जिसमें आप सारे प्रोग्राम जो है वो सेट कर रहे थे, यानी कि नॉर्मल, डिले, नॉर्मल फंक्शन आपने यूज़ करना है, वूल, कॉटन, डेलिकेट, ये सारे फंक्शन आप उससे एक ही बटन से सिलेक्ट कर रहे थे। उसके बाद आपको जो है प्रोग्रेस और प्रोसेस, इन दोनों के बीच में एक सेट का बटन दिया गया था, जिससे आप सेटिंग करते थे अपनी टाइमिंग की कि किस तरीके से वॉश टाइम कितना होना चाहिए, स्पिन टाइम कितना होना चाहिए, और वाटर लेवल कितना होना चाहिए। तो उसका एक सेट का बटन दे दिया गया था। उस सेट के बटन से हम सारी जो है सेटिंग करते थे। जबकि इस वॉशिंग मशीन का आप जो है बटन पैनल देख सकते हैं, बहुत अच्छे से इसमें एक एक चीज़ डिफ़ाइन की गई है, और हर फंक्शन का जो है अपना अलग से जो है इन्होंने बटन दिया हुआ है। वाटर लेवल का अलग है, रिंस का अलग है, वॉश का अलग है, और इसके साथ ही डिले फंक्शन का अलग वाटर जो है बटन दिया गया है। यानी कि अगर मैं सही कहूँ कि वन टच सॉल्यूशन इस न्यू वॉशिंग मशीन का है, क्योंकि आपने जस्ट वन टच करके आपने अपने अकॉर्डिंगली जो है इसके अंदर टाइम सेलेक्ट करके, या जो भी आप वॉश करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली प्रोग्राम सेट करके वन टच सॉल्यूशन से स्टार्ट बटन करके आप उसको यूज़ कर लेते हैं। इसके अलावा इन दोनों वॉशिंग मशीन का एक बहुत बड़ा डिफरेंस था, वो था सोक फंक्शन। यानी कि जो इसका सोक फंक्शन है वॉशिंग मशीन का, वो अलहदा दिया गया है। इससे पहले जब मैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में सारे फंक्शन सिखाती थी तो बहुत सारे व्यूवर्स को थोड़ा सा डाउट होता था। वो कहते थे हम ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में कपड़े श्रिंक नहीं कर सकते, श्रिंक करेंगे तो जी वो रिंकल्स आ जाएंगी बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा प्रेस करना पड़ेगा और कपड़ा ख़राब हो जाता है। इसके अलावा उन्हें ये भी शिकायत थी कि जी हम इसमें नील नहीं दे सकते, हम इसमें स्टार्च नहीं दे सकते, वॉशिंग मशीन ख़राब हो जाएगी। इसके अलावा जो हमने जो है ब्लीच वगैरह भी यूज़ की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में। तो जितने व्यूवर्स थे जिनको ये डाउट था कि हम ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में ये सारे फंक्शंस नहीं यूज़ कर सकते, उन सब के डाउट जो है इस न्यू वॉशिंग मशीन ने, सॉक फंक्शन ने दूर कर दिया है। कि इस सॉक फंक्शन के अंदर आप ये सॉक क्यों दिया गया है, कपड़े श्रिंक करने हैं तो आपने सॉक करना है, आपने नील देना है तो कपड़ों को सॉक करना है, आपने ब्लीच करना है, कपड़ों पे स्टार्च देना है तो आपने कपड़ों को थोड़ी देर सॉक करना है। अगर बहुत ज़्यादा गंदे कपड़े हैं, दाग वगैरह हटाना है, तो आपने डिटर्जेंट या सोप या कोई भी जो है आपने फार्मूला क्लीनिंग का डाला है तो उसमें आपने थोड़ी देर कपड़ों को सॉक करना होता है, उसके बाद आपने उसको वॉश करना होता है। तो इस वॉशिंग मशीन में सॉक फंक्शन अलग से देकर बहुत अच्छा कर दिया गया है। तो जितने भी फंक्शन, इससे पहले जितने भी कुछ व्यूवर्स थे उन्हें डाउट होता था कि क्या हम ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में ये सारी चीज़ें करें, हमारी वॉशिंग मशीन ख़राब तो नहीं होगी। उम्मीद है अब उन्हें ये डाउट जो है वो उनका दूर हो जाएगा, और वो बहुत ईजिली जो है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी डिटेल मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस न्यू वॉशिंग मशीन में आपको सेट का बटन नहीं दिया गया है, कि जब आप वॉश टाइम सेलेक्ट करते हैं तो इसमें सेट का बटन नहीं है कि आप वाटर लेवल या वॉश टाइम में इसको इंक्रीज़ या कम कर सकते हैं। तो सेट का बटन होता था हमारा, तो हम सेट के बटन से जो है वॉश टाइम इंक्रीज़ कर लेते थे। 20 होता था उसका, ज़्यादा से ज़्यादा तो हम 15 to 20 उसका वॉश टाइम कर लेते थे। लेकिन इस न्यू वॉशिंग मशीन के अंदर ये है कि सेट का बटन नहीं है, यानी कि जो अकॉर्डिंग टू पैनल जो नॉब है उसमें जो सिलेक्ट कर दिया गया है, उसमें जो कॉटन का वॉश टाइम है वो उन्होंने
15 मिनट दिया हुआ है। तो आप कोई भी कॉटन का बेडशीट है या कॉटन का कपड़ा है, जो भी आप वॉश कर रहे हैं क्लॉथ्स इसके अंदर वो कॉटन के, वो 15 मिनट वॉश टाइम दिया गया है। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज़ दी गई है, वो ये दी गई है कि आप इसका वन ओनली फंक्शन जो है ईजिली सिलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि अगर आप खाली वॉश कर सिलेक्ट करते हैं इसका फंक्शन, तो आप इसको रिपीट भी कर सकते हैं। उसी फंक्शन को जब आप रिपीट करते हैं तो 15 + 15 हाफ आवर बन जाता है। तो आपको सेट बटन करके ज़्यादा पुश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसका सॉक फंक्शन और बाकी फंक्शन हम 1 बाय 1 जो है ट्यूटोरियल में इसका ज़रूर अपनी आने वाली वीडियोस में आपको सिखाऊंगी। इसके अलावा इसका फ़र्क क्या है, इसके अलावा इसके अंदर डिफरेंस होता है इसके ड्रम का। यानी कि वो 9 kg की वॉशिंग मशीन थी, तो इसका ड्रम जो था वो डिफरेंट था। इसका ड्रम ज़रा ओल्ड वर्जन का था, तो उसमें मोटे मोटे से होल्स थे और ये बहुत ज़्यादा डर रहता था कि जी लेडीज़ बटन्स या टसल्स वगैरह जो लगे होते हैं लेडीज़ कपड़ों में, वो कहीं वॉशिंग मशीन के उस ड्रम्स के होल से बाहर जाकर वॉशिंग मशीन को ख़राब ना कर दें। तो अब जो न्यू वर्जन आया है, इसका जो ड्रम है वो पिलो ड्रम कहलाता है और ये बहुत जो है बहुत सेफली जो है इसका ड्रम है। बग़ैर किसी डर के आप इसके अंदर जो है लेडीज़ क्लोथ जो है इजीली वॉश कर सकते हैं, जो कि बहुत आसानी से जो है वॉश हो जाएंगे और बिल्कुल भी ख़तरा नहीं है वॉशिंग मशीन को। इसके अलावा इसमें क्या डिफरेंस है, उसका जो वाटर फ़िल्टर्स थे जब हम उसको वॉश करते थे तो उसके अंदर थोड़ी सी जाली उसकी बहुत नाजुक सी थी, बहुत आराम से उसको साफ़ करना पड़ रहा था। जबकि जो न्यू वर्जन में इसके फ़िल्टर्स आए हैं, जो हम फर्दर वीडियो में आपको इंशाल्लाह वॉश करना बताएंगे, क्लीनिंग बताएंगे उसकी, तो उसमें यह था कि उसमें ईज़िली जो है आप इसके लेकर फ़िल्टर्स को बहुत आसानी से जो है आप इसको वॉश कर सकते हैं। आसान तरीका है इसको वॉश करने का। इसके अलावा इनके ड्रम क्लीनिंग का फंक्शन है, यानी कि जब टब क्लीनिंग हम उसकी कर रहे थे तो बहुत ज़्यादा 13 आवर्स का जो है उसका प्रोसेस था वॉशिंग मशीन का टब क्लीनिंग का, जबकि इसकी टब क्लीनिंग जो है 3 to 5 आवर्स में जो है कंप्लीट हो जाती है। और बहुत और वैसे भी एक टब क्लीनिंग मैंने आपको बताया कि जब तक आपकी वॉशिंग मशीन को 1 ईयर नहीं हो जाता आपने इसकी टब क्लीनिंग नहीं करनी। मेरी अभी न्यू वॉशिंग मशीन है तो मैं टब क्लीनिंग नहीं कर सकती, लेकिन इसका वॉश आवर्स मैंने देख लिया है, इसका वॉश आवर्स 3 आवर्स का है। अगर आप ज़्यादा करें तो 4 to 5 आवर्स बन सकते हैं, यानी कि इसका टब क्लीनिंग का प्रोसेस भी जो है बहुत कम कर दिया गया है। इसके अलावा जो दोनों के रिव्यूज़ में एक सबसे अहम बात है कि उस वॉशिंग मशीन में जो ओल्ड वर्जन की थी, यानी कि 901789, उसमें ये होता था कि उसमें एरर्स बहुत ज़्यादा आते थे। यानी कि अगर कपड़ों की गठरी बन गई है तो एरर आ रहा है, पाइप की सही सेटिंग नहीं है तो एरर आ रहा है। जबकि इस न्यू वर्जन के अंदर वो तमाम एरर्स को ख़त्म करने की कोशिश की गई है और ये कोशिश की गई है कि इसमें एरर्स जो पिछली अपना ओल्ड वर्जन में आते थे वो उसमें कम से कम आए। ये एरर्स की भी बहुत ज़्यादा जो है कमी हो गई है और बाकी जो है बहुत अच्छी वॉशिंग मशीन है। इसके अलावा कपड़े साफ़ नहीं धोती। अच्छा, उस वॉशिंग मशीन में भी कपड़े साफ़ धोने के मैंने बहुत अच्छे तरीके आपको बताए हैं, फार्मूलास बताए हैं। इसके अलावा भी जो है जब मैंने इस न्यू वॉशिंग मशीन में कपड़े धोए हैं तो भी मुझे रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिला है। ओल्ड वर्जन से न्यू वॉशिंग मशीनें बहुत अच्छा वॉश की हैं। दोनों वॉशिंग मशीन्स में एक मज़ीद डिफरेंस है इसका वॉश सर्कल का, यानी कि उस वॉशिंग मशीन में जस्ट कपड़े क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज ही जो है वॉश होते थे और ड्रम अपनी जगह स्टे रहता था। जबकि इस वॉशिंग मशीन में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज वॉश होते हैं। इसके साथ इसका ड्रम भी थोड़ा सा हिलता रहता है, थोड़ा सा मूव होता है, पूरा राउंड सर्कल जो है वो जो है मूव करता है उसका ड्रम। इसका ड्रम एक जगह नहीं स्टे करता। इसमें बहुत सारी जो है टेक्निक्स जो हैं वो चेंज की गई हैं और आई अप्रिशिएट इट और मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुई हूँ इस वॉशिंग मशीन से। और ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आप एक हर चीज़ जब न्यू आती है तो अपडेट होकर वो अच्छी सी और तैयार होकर उसमें और बहुत सारी चेंजिंग्स होकर वो आती है। और इसी तरीके से वॉशिंग मशीन न्यू वर्जन की आई है और यूज़ करने के बाद इसका बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है। और मैं बहुत रिकमेंड करूँगी कि अगर आप लोग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन लेना चाहते हैं तो हायर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को रिकमेंड करूँगी। इसके साथ ही जो है इसका ओल्ड वर्जन भी अच्छा रहा है। ओल्ड इज़ गोल्ड रहता है हमेशा, लेकिन इसके अलावा भी जो अपडेटिंग वर्जन्स आते हैं वो भी बहुत अच्छे रहते हैं। और उम्मीद है मेरे इस रिव्यू से जो है आपको बहुत अच्छी हेल्प मिल गई होगी। इसके अलावा बहुत से लोग जो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन लेना चाहते हैं तो उन्हें भी आइडिया हो गया होगा मेरे इस रिव्यू से कि वो कौन सी वॉशिंग मशीन चूज़ करें और किस तरीके से वो वॉशिंग मशीन चूज़ करके अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली वो ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि आप मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो से अपडेट रहें। इसके अलावा आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।